दोस्तों आज की इस वीडियो में ये क्लिक का ब्लोअर फैन रूम हीटर है दोस्तों, और इसी को ठीक करके आपको दिखाएंगे। तो यहाँ पर आपको चेक करके दिखाते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम क्या दिक्कत है। तो यहाँ पर हम सीरीज़ वाला पावर कनेक्ट करते हैं दोस्तों, और यहाँ से हम ऑन करते हैं फ़ैन को। देख रहे हैं दोस्तों फ़ैन चल रहा है और काफ़ी तेज़ आवाज़ कर रहा है। यहाँ पर देखें काफ़ी साउंड प्रॉब्लम है दोस्तों। और इसमें दूसरा प्रॉब्लम है, ये फ़ैन तो चल रहा है पर ये गर्म हवा नहीं दे रहा है। यहाँ से हीटिंग देंगे दोस्तों तो हमारा एलिमेंट नहीं बता रहा है। देख रहे हैं दोस्तों इसमें यही दिक्कत और यही प्रॉब्लम है। एक साउंड प्रॉब्लम है और दूसरा दोस्तों ये गर्म हवा नहीं दे रहा है। तो इसको खोलते हैं, खोल के फटाफट इसका जो ऊपर का कवर है ढक्कन है यहाँ से इस तरह से अलग कर लेंगे। ओके, और यहाँ पर इसका जो एलिमेंट का वायर है चेक करेंगे, कोई वायर टूटा या छूटा हुआ तो नहीं है। ओके, तो यहाँ पर कोई वायर टूटा हुआ छूटा हुआ नहीं दिख रहा है दोस्तों, बराबर। तो इस तरह से चेक कर लीजिएगा। और यहाँ पर उसके बाद दोस्तों इसी आगे का नेट यहाँ से निकाल लेंगे, और यहाँ पर हमारा जो स्प्रिंग है एलिमेंट है इसको भी देख लेंगे, कोई टूटी हुई है या छूटी हुई तो नहीं है अंदर से। तो सारे एलिमेंट ओके हैं। तो यहाँ पर हम स्विच का जो वायर है यहाँ से खोलेंगे, स्विच को कंफर्म करेंगे, इस तरह से चेक करेंगे। तो स्विच पर यहाँ ऊपर 3 वायर है तो ये खोल लेंगे इस तरह से। और नीचे वाला वायर दोस्तों हमारा मेन पावर का आता है, ये स्विच का, ये हमारा थर्मास्टेट से होते हुए आया है ये वाला। ओके, तो इसको चेक करते हैं। तो इस तरह से चेक कर लेगा, सीरीज़ पर लगाते हैं। जो थर्मास्टेट है एक वायर इधर है और एक वायर हमारा मेन केबल से जुड़ा हुआ है। तो इसको यहाँ से कनेक्टर पर चेक कर लेते हैं। तो हमारा थर्मास्टेट ओके है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर एलिमेंट चेक करेंगे। तो यहाँ पर कॉमन देंगे और ऊपर एलिमेंट पर लगाएंगे दूसरा। ये हमारा एलिमेंट भी ओके दोस्तों, एलिमेंट में कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमारा मेन प्रॉब्लम स्विच का है। तो स्विच को निकालते हैं, स्विच को निकाल के यहाँ से लॉक पर होता है, इस तरह से निकाल के इसको खींच लीजिएगा, हमारी स्विच बाहर हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको स्विच भी चेक करके आपको कंफर्म करके दिखाते हैं दोस्तों। तो इस तरह से चेक करके कंफर्म कर लीजिएगा। तो यहाँ पर लगाते हैं, और नीचे वाली जो खूंटी हमारी ये मेन पावर की रहेगी, ऊपर वाला हमारा फैन का है और 2 एलिमेंट का है। तो ये 2 एलिमेंट पर जो हमारी खूंटी है नहीं बता रही है, फैन पर बता रही है। उसके बाद ये एलिमेंट वाली खूंटी पर नहीं बता रही है। देख रहे हैं दोस्तों 2 खूंटी पर नहीं बता रही है, तो इसीलिए एलिमेंट हमारा हिट नहीं हो रहा है दोस्तों। ये स्विच हमारी ख़राब हो गई है, तो इसमें नई स्विच डाल के कनेक्शन करके आपको दिखाएंगे। और ये स्विच आपको बाज़ार से आसानी से मिल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो यहाँ से आपको फटाफट ये नई स्विच लगा के कनेक्शन करके आपको दिखाते हैं। ये हमारी पहली फ़ैन की है और ये दोनों हमारी एलिमेंट की हीटिंग के लिए है। ओके, तो इसको यहाँ पर आगे से इसको बैठाएँगे। तो पहले से चेक करके कंफर्म कर लीजिएगा। तो यहाँ पर हमारा जो नीचे वाली खूंटी है इस पर लगाएंगे, एक ऊपर। ओके, इस तरह से हमारा फ़ैन का ओके, दूसरा एलिमेंट का ओके, तीसरा एलिमेंट का ओके, ये ओके है। तो इसको डालते हैं। तो इसको ऊपर से यहाँ पर लॉक पर होता है, इसको बैठा लीजिएगा और बैठा के आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर स्क्रू को थोड़ा ढीला कर लीजिएगा। तो ये हमारी बॉडी में इस तरह से इसको ऊपर से बैठाएंगे। तो इसको यहाँ से इस तरह होल पर इसको लगा के और इसको पुश कर दीजिएगा, बैठा दीजिएगा, ये बैठ जाएगी, लॉक पर होता है, बराबर। ओके, अब इसका कनेक्शन करेंगे। तो कनेक्शन ध्यान से देखिएगा। तो जो हमारा थर्मास्टेट वाला वायर आया है दोस्तों, ये वाला ये मेन पावर का है, इसका ध्यान दीजिएगा। ये थर्मास्टेट से होते हुए आया है। तो ये हमारी नीचे वाली खूंटी पर यहाँ पर इसको टाइट करते हैं। तो फटाफट टाइट करके आपको दिखाते हैं। तो पहला जो मेन पावर वाला है नीचे वाली खूंटी पर, यहाँ पर जो स्विच है ये नीचे वाली खूंटी इस पर लगाइएगा। ओके, बराबर हो गया। और दूसरा ऊपर वाली खूंटी पर, पहली खूंटी पर हमारा जो फैन का है और इंडिकेटर का है, ये दोनों आपस में एक साथ रहेगा। तो इसको यहाँ पर पहली खूंटी पर इसको लगा के वायर को, फैन वाला वायर को, इसको यहाँ पर अच्छे से इसको भी टाइट कर लीजिएगा। उसके बाद एलिमेंट का वायर है, 2 एलिमेंट का वायर है, तो दूसरी खूंटी पर एलिमेंट का वायर लगा के इसको टाइट कर लेंगे। और तीसरी खूंटी पर ये एलिमेंट का वायर लगा के टाइट कर लेंगे। हमारे एलिमेंट पर दोस्तों 3 खूंटी होती है, एक कॉमन में चला जाता है बीच वाला, और नीचे ऊपर वाला हमारा 2 स्विच पर आ जाता है। ओके, ये हमारा कनेक्शन हो गया। अब आपको इसको पहले टेस्टिंग कर लेते हैं, उसके बाद फ़ैन ठीक करके दिखाएंगे। तो यहाँ पर जो हमारा थर्मास्टेट से आया है यहाँ पर, उसके बाद हमारा एलिमेंट का, फिर एलिमेंट का, फिर फ़ैन का। ओके, तो इसको यहाँ से सीरीज़ पर कंफर्म कर लेते हैं। तो हमारा बल्ब ग्लो हो गया, हीटिंग पर है, हीटिंग ऑफ करेंगे तो हमारा फैन चलने लगा। ओके, ये हमारा वर्क करने लगा दोस्तों, बराबर। और ये जो हमारा साउंड प्रॉब्लम है इसको भी
ठीक करते हैं और ठीक करके आपको दिखाते हैं। ऑन करेंगे तो हमारा फ़ैन बंद हो जाएगा। ओके, ये हमारा एलिमेंट मस्त वर्क करने लगा। अब इसका फ़ैन की बारी है दोस्तों, तो फ़ैन को भी ठीक करके आपको दिखाते हैं। तो यहाँ से पावर निकाल लेंगे और यहाँ पर हमारा जो ब्लेड है थोड़ा क्रैक है, तो इसको संभाल कर निकालना पड़ेगा, टूटने का डर है। तो इस पर धागा वगैरह इसको साफ़ कर लीजिएगा और साफ़ करके अच्छी से ऊपर हमारा एक छोटा सा नट है और इस नट को खोलेंगे और ब्लेड यहाँ से निकालेंगे और मोटर की सफाई करके इसको दिखाते हैं कैसे इसको ठीक करना है। तो यहाँ से ऊपर का जो नट है इसको निकाल लीजिएगा। ओके, और इसके बाद यहाँ ब्लेड खींचेंगे तो काफ़ी टाइट है दोस्तों और ये टूट गया है दोस्तों, पर कोई बात नहीं, बिना ब्लेड निकाले ये मोटर की सफाई और जो इसकी साउंड प्रॉब्लम है ये दूर नहीं होगी। तो इसको यहाँ से जो ब्लेड है हमारा खींच लेंगे और खींच के इसको यहाँ से अलग कर लेंगे। ओके, और अंदर जो हमारे सॉफ्ट पर छूट गया है इसकी, तो इसको यहाँ से निकाल लेंगे। इस तरह से सफाई कर लेंगे सॉफ्ट को। यहाँ पर ब्लेड का जो टूटा हुआ होल है इसमें रह गया है, तो इसको यहाँ से निकाल लेंगे। यहाँ से निकल गया ये वाला। ओके, अब इसको यहाँ पर मोटर को खोल लेंगे दोस्तों। तो मोटर पर दो हमारा स्क्रू होता है, यहाँ पर आपको दिखाते हैं। यहाँ पर दोनों स्क्रू को बारी बारी खोल लीजिएगा। तो खोलते हैं और ये मोटर काफ़ी सूख गया है दोस्तों, जिसकी वजह से ये आवाज़ कर रहा है और ये तेल पानी की ज़रूरत है दोस्तों। तो यहाँ पर इसको हम दोनों स्क्रू को ऊपर से इस तरह से खोलेंगे और इसकी सफाई करेंगे दोस्तों, क्योंकि काफ़ी डस्ट वगैरह से ये दिक्कत आती रहती है। तो यहाँ से दोनों स्क्रू को खोल लीजिएगा और ये ऊपर छोटा सा प्लेट है, इसको यहाँ से टाइट है, तो स्क्रू ड्राइवर से थोड़ा सा इसको साइड से इसको उठा लीजिएगा। इसे ये हमारा प्लेट यहाँ से उठाएंगे तो अलग हो जाएगा। देख रहे हैं दोस्तों हमारा रूटर एकदम सूख गया है। तो इसको यहाँ पर अच्छी से सफाई कर लेंगे ब्रश से और कपड़े से सफाई करके, और ये नीचे की जो मोटर है इसको भी सफाई कर लेंगे। ओके, और ये हमारा पेपर यहाँ से कॉइल का निकल गया है, तो इस पर यहाँ पर टेप से चिपका देंगे ताकि हमारा ब्लेड में ये लड़ेगा तो दिक्कत करेगा। तो इसको यहाँ से चिपका देंगे। ओके, और यहाँ पर कपड़े लेके और इस मोटर के अंदर की जो बॉडी है इसको साफ़ कर लेंगे अच्छे से। काफ़ी सूखा हुआ है दोस्तों, और यहाँ पर नीचे हमारा बुश लगा होता है और यहाँ पर एक छोटी सी गद्दी लगी होती है। यहाँ पर आपको दिखाते हैं, यहाँ पर काफ़ी सूख गया है दोस्तों। ऊपर यहाँ पर गद्दी होती है, तो इस पर तेल जो लगाते हैं ऑयल को इस पर यहाँ पर लगा के इस तरह से डालिएगा, अंदर तर हो जाएगा। गद्दी होती है, इस तरह से तर कर लीजिएगा और सॉफ्ट पे लगा दीजिएगा नीचे ऊपर, और इस पर भी लगा दीजिएगा अंदर गद्दी पर, इसको तर कर दीजिएगा बुश पर इस तरह से। ओके, और इस सॉफ्ट को थोड़ा सा इसको थोड़ा सा हिला डुला के और इसको यहाँ पर इस तरह से बैठाएंगे, अच्छे से बैठा लेंगे बराबर करके। गार्ड पर होता है ये बैठ जाएगा। ओके, और दो स्क्रू ऊपर खोल लेते हैं, ये दोनों स्क्रू लगा के और इसको अच्छे से टाइट कर लीजिएगा। यहाँ पर थोड़ा जाम है, थोड़ा ऊपर से थोड़ा हल्का सा इसको प्लेट को मारिएगा, ये फ्री हो जाएगा। ओके, बराबर रेडी। अब इसमें नया ब्लेड डालेंगे। ये ब्लेड आपको आसानी से बाज़ार से मिल जाएगा और ये मात्र 25 से 30 रुपये का मिलेगा दोस्तों। तो इसको यहाँ पर होल पे लगाएंगे और इस पर जो वाशर है या नट है इसको लगा के इसको टाइट कर लेंगे, अच्छे से टाइट कर लीजिएगा बराबर। ये हमारा बनकर रेडी हो गया दोस्तों। अब आपको टेस्ट करके दिखाते हैं और इसको हीटिंग भी करके दिखाएंगे दोस्तों। तो यहाँ पर सीरीज वाला पावर कनेक्ट करेंगे और ये हमारा फैन चलने लगा दोस्तों। ओके, कोई आवाज़ नहीं, देख रहे हैं दोस्तों बिल्कुल आवाज़ गायब, मस्त रनिंग कर रहा है। यहाँ पर देखें कोई साउंड नहीं। ओके, यहाँ से हीटिंग देंगे एलिमेंट। ओके, बराबर। अब इसको मेन पावर पर कनेक्ट करके और इसकी हीटिंग देखते हैं दोस्तों। यहाँ से फैन चलने लगा, साउंड बिल्कुल गायब, और यहाँ से इसको हीटिंग देंगे और हीटिंग देंगे इसको तो हमारा गर्म हवा यहाँ से आने लगा। ओके, डबल हीटिंग देंगे बराबर, ये हमारा मस्त वर्क करने लगा। तो दोस्तों इस तरह से अपने ब्लोअर फैन को ठीक कर सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिएगा, और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।